आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे ESP32 मॉड्यूल की। ये एक बेसिक मॉड्यूल है, इसको हम ओपन कर लेते हैं। सो ESP32 व्रूम मॉड्यूल, ये आपको माइक्रो पॉइंट मिल जाएगा। ओके, टाइप बी का बूट इनेबल्स। ये हमारी ESP32 चिप, ये हमारी GPIO पिंस, वोल्टेज कन्वर्टर एंड एक USB टू TTL कन्वर्टर। ये इसके हेडर्स बेसिकली इस पे अटैच थे ये। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई। प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब। थैंक यू फॉर वॉचिंग।